हैप्पी दिवाली दोस्तों। दीपावली की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों, आज हम जानने वाले हैं इस वीडियो में टू पोल कॉन्टैक्टर को हम कैसे क्लीन करते हैं, कैसे सफाई करते हैं, कैसे कॉइल को बदलते हैं। अंदर जो मैग्नेटिक कॉइल होता है हमारा, जो कि 220 वोल्ट पे वो वर्क करता है। वीडियो में लास्ट तक दोस्तों बने रहें। बहुत ही बढ़िया वीडियो है दोस्तों। कॉन्टैक्टर को साफ़ करने या कॉइल को बदलने के लिए सर्वप्रथम हमें कॉइल को खोल लेना है। पहले कॉन्टैक्टर को बॉडी में से निकाल लेना है। देख पा रहे हैं हमने निकाल रखा है पहले से ही। फिर पीछे से उसको हम जिसको इसमें 2 स्क्रू लगा है, एक और आता है दूसरा, उसमें 4 स्क्रू होते हैं। खोल लेने के बाद ये मैग्नेटिक जो देख रहे हैं आप, इसी चिपकता है आपस में। उसको हमें साफ़ कर लेना है अच्छे से, सिर्फ कागज़ या फाइल पर। साफ़ कर लेने के बाद हमें देख पा रहे हैं, इसे आप ऊपर से खोल के दोनों पॉइंट की जो पत्तियां रहती हैं उसे निकाल कर आप साफ़ कर सकते हैं यदि ज़्यादा गंदा है, लेकिन ज़्यादा गंदा है नहीं। अभी हम ऑयल को, किसी भी प्रकार का आप इसमें ऑयल प्रयोग कर सकते हैं। इस तरह से पेचकस के माध्यम से या किसी भी तरह आप इसे साफ़ कर सकते हैं। अभी हम गंदे कपड़े की सहायता से इसे साफ़ कर लेंगे। दोस्तों, यदि आपका स्टार्टर आवाज़ कर रहा है फिर भी आप ये कर सकते हैं। कभी कभी बंद नहीं होता, फिर भी आप बंद कर सकते हैं। इसी तरह ये इसमें गंदगी लग जाने के कारण चिपक जाता है। आप रेड बटन काटते ज़रूर हैं, लेकिन मोटर बंद नहीं होती, या तो 2 से 3 मिनट बाद बंद होती है। दोस्तों, यदि आपकी मोटर बंद नहीं होती, आप इस भी स्थिति में यही प्रक्रिया अपना सकते हैं। साफ़ कर लेने के बाद इसमें 2 स्प्रिंग रहता है, आप देख पा रहे हैं। अच्छे से हमने स्प्रिंग को रख दिया है। कॉइल में 2 घाट बने हुए होते हैं, बूंदी बूंदी दोनों साइड। उस पर बैठा देना है स्प्रिंग को, बैठा के इस तरह रख पकड़ लेना है। पकड़ने के बाद दोस्तों देख पा रहे हैं, इस तरह से हमें ये जो हमारा लोहे का बना हुआ ई है कोर, हम इसे डाल देंगे। कोर को डालने के बाद ऊपर से ये कि कवर दबाने के लिए अच्छे से, ताकि बना रहे, इसके लिए लगा हुआ है। इसे रख के अभी हम इसे टाइट कर देंगे। दोस्तों, इसे हम पेचकस की सहायता से अच्छी तरह से टाइट करेंगे। कृपया आप सभी से एक रिक्वेस्ट और है, कृपया चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि इसी तरह के टेक्निकल वीडियो आपके अपने चैनल पर आते रहते हैं। और सबसे पहले देखने के लिए आप बेल आइकन को ज़रूर ऑन करें, सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। दोस्तों, आपको वीडियो कैसी लगी या किस भी टॉपिक पे आपको चाहिए, आप कमेंट कर सकते हैं। देख पा रहे हैं हमने ऊपर का भी पत्ती साफ़ कर दिया है, सब पॉइंट दोनों तरफ से। कॉन्टैक्टर जो काम करता है, कॉन्टैक्टर के काम करने का जो पद्धति है दोस्तों, जब हम इस कॉइल में 220 वोल्ट देते हैं तो चुंबक बनता है। चुंबक जब उत्पन्न होता है तो जो कॉइल आपने देखा वो दोनों सटते हैं आपस में, तो ऊपर की जो पत्ती लगी होती है, देख पा रहे जो हमें, जहाँ इस पार उस पार हम जो वायर को टाइट करते हैं, उसमें जो पत्तियाँ लगी हैं कॉन्टैक्टर को कॉन्टैक्ट करने के लिए आपस में, वो जब सटती हैं तो इस पार से उस पार धारा प्रवाह होता है। दोस्तों, अभी हम इसे चेक करेंगे। देख पा रहे हैं आप, चेक करने के लिए हमें सीरीज हो या 220 वोल्ट आपको देना है। देख पा रहे हैं अभी सही है।
दोस्तों अभी हमारा कॉन्ट्रैक्टर अच्छे से तैयार हो गया है, ज़रा सा भी हमिंग नहीं है। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।